बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक हो। आज मैं हाज़िर हुई हूँ एक नई रेसिपी लेके, जो कि है चिकन पिज़्ज़ा। आइए मैं बताती हूँ कि चिकन पिज़्ज़े में क्या क्या डलता है। और पहले हम इसकी डो गूंदना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सबसे पहले 1.5 कप मैदा है। 1.5 कप मैदा है। गरम कर ली है। अब इसमें डाल रही हूँ यीस्ट और इसमें साथ डालूंगी नमक। ये नमक है, ये चीनी है। करेंगे मिक्स। एक टेबल स्पून ऑयल और एक अंडा। अब मशीन को करते हैं स्टार्ट। यीस्ट वाला दूध डालते हैं। थोड़ा सा डालेंगे पानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब डो को निकालते हैं बाउल में। देखिए हमारी कितनी अच्छी सी डो तैयार हो गई है। अब हम इसको 7 से 8 घंटे किसी गर्म जगह पर खमीर होने के लिए रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिज़्ज़े की डो बूंदी है। आपने अगर 2 या 3 बनाए हैं तो इसे डबल आप चीज़ें डाल सकते हैं। हमारे पिज़्ज़े की डो देखिए अच्छे से खमीर हो चुकी है। इसको 7 से 8 घंटे गर्म जगह पर रखा हुआ था। ये पिज़्ज़ा सॉस है, ये चीज़ है, आधा प्याज है, ये शिमला मिर्च है और ये ब्लैक ऑलिव्स है। और ये चिकन है जिसको मैंने काली मिर्च, सुरख मिर्च, तंदूरी मसाला और नमक मिक्स करके रखा हुआ है। और स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। 1 टेबल स्पून ऑयल डाला है और साथ चिकन को फ्राई करते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर इसको ढाँप देते हैं। ओवन को प्री हीट कर लेंगे 385 डिग्री पे और पिज़्ज़े को बनाना शुरू करते हैं। पिज़्ज़े को शेप देना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिज़्ज़े को हल्का हल्का सीधा करते हैं और इसके किनारों पे ऑयल लगाएंगे, इसलिए कि ये ज़रा इसके किनारे सुर्ख हो जाए। और इस तरह पिज़्ज़े पे हल्के हल्के किनारे बनाएंगे हाथों के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करें और साथ सब्सक्राइब करें। पिज़्ज़ा सॉस लगाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हमारा चिकन अच्छे से तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। चीज डालेंगे, प्याज डालेंगे, शिमला मिर्च डालेंगे, ऑलिव्स डालेंगे, चिकन डालेंगे, और थोड़ी सी ऊपर से मजीद चीज डालेंगे। हमारा पिज़्ज़ा ओवन में जाने के लिए रेडी है। हमारा ओवन रेडी हो चुका है, रखते हैं बीच में पिज़्ज़ा। 20 मिनट के लिए इसका टाइमर स्टार्ट करते हैं। पिज़्ज़ा तैयार हो चुका है, देखिए कितना क्रिस्पी पिज़्ज़ा तैयार हुआ है। देखें कितना अच्छा और क्रिस्पी पिज़्ज़ा तैयार हुआ है। और इसी के साथ चाहेंगे इजाज़त, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।